अभी ये लोग चेंज हुआ है ना, देख सकते हैं ये लोग क्या बोलते हैं, वन वे। थोड़ा जोर से बोले ना, वन वे। वन वे। ये लोग चेंज हुआ है फिलहाल, इसी वजह से तो आवाज़ कर रहे थे ये लोग। तो फाइनली दोस्तों अभी हम सुबह सुबह ब्लॉग कर रहे हैं, वही ब्रेकफास्ट स्टार्ट कर रहे हैं। अभी नाश्ता कर रहे हैं, नीम की मीट पूड़ी अरिसा, अभी नाश्ता कर रहे हैं गाइस। तो फिलहाल अभी हम जाएंगे जिया को सर्विस कराने, बहुत ज़बरदस्त टाइप से। तो चलो खा लेते, इसके बाद मिलते हैं रोड पे। तो फाइनली गाइस अभी हम लोग निकल चुके हैं ना, देख सकते हैं रोड का व्यू। और चलो फटाफट पाले तो सर्विस सेंटर पहुंच जाते हैं। इसके बाद आगे का प्रोसेस क्या क्या होगा सारा चीज़ दिखाएंगे, क्योंकि जिया का जो इस गाड़ी में पूरा आवाज़ दे रहा था कट कट, वो फाइनली रिपेयर कराने के लिए निकल चुके हैं। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगेगा तो ज़रूर अभी ऐसे लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए, चैनल को पूरा सपोर्ट कीजिए ना भाई लोग। तो पूरी वीडियो में बने रहे, किस तरह से प्रॉब्लम सॉल्व किया जाएगा, यह सारा चीज़ आज हो पाता है कि नहीं सारा पता चल जाएगा। और वीडियो में पूरा बने रहे एंड तक। तो चलो तो फाइनली दोस्तों मारवाड़ी के जस्ट ऑपोजिट साइड में ये वसंत सर्विस सेंटर चकादरपुर ये वाला सेंटर है। और यहाँ पर लाए हैं जिया को फाइनली सर्विसिंग के लिए। और फिलहाल तो प्रोसेस जारी है भैया, इधर खोल रहे हैं, जैसे देख रहे हैं हम लोग नट बोल्ट वगैरह सारा चीज़ अभी खुलना शुरू हो चुका है। और आप लोग देखते रहिए ब्लॉग में इस तरह से कैसा कैसा खुल रहा है, क्या चेंज हो रहा है, क्या खराब हुआ है सारा चीज़। सो ब्लॉग में कंटिन्यू बने रहिए और लाइक से शेयर सब्सक्राइब जरूर करते रहिए। तो चलो फटाफट वीडियो को कंटिन्यू करते हैं हम लोग, तो है ना। कौन ला खराब हुआ ये ला, इसी को चेंज करना है। ये ला चेंज वन वे खुल जाएगा, खुल जाएगा, फक करके निकल जाएगा, फक करके निकल जाएगा आसाम से। तो खाना है तो नीचे तो खाना ये ला नया लगेगा। 3,168 rupees. तो फाइनली डब्बा को यहीं पर रखते हैं। और यहाँ पर जो अभी नया वाला लिया है उसको अभी मैचिंग होता है कि नहीं देखते हैं, पता चल जाएगा। ये वाला पुराना वाला और ओरिजिनल और अभी नया वाला लगाया वाला से मैचिंग हो रहा है कि नहीं देखो गाइस। शायद हो गया मैचिंग, हमको लग रहा है हो गया ना, हो गया। देख सकते हैं आप लोग नया वाला लगेगा अभी, तभी बजता है कि कट कट की, तब पता चलेगा क्या प्रॉब्लम हुआ है। हिलर से बजे कंप्लीट हो जाएगा तो बन गया सोचो, नहीं तो पूरा इंजन का चेक करना पड़ेगा। तो चलो ये लोगों फिट वगैरह कर रहा है, देख सकते हैं हम लोग। और तुम तक लाइक करो, फॉलो करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो चैनल को। तो चलो फटाफट ग्रीस व्रीस के साथ। और फिलहाल लग रहा है ना, देख इसमें लगा रहा है वायरिंग में होला नीचे में थोड़ा सा, ताकि स्मूथ चले। अभी ये चेंज हुआ है ना, देख सकते हैं ये लोग क्या बोलते हैं, वन वे। थोड़ा जोर से बोले ना, वन वे। वन वे। ये चेंज हुआ है फिलहाल, इसी वजह से तो आवाज कर रहा था ये। अब देखते हैं सेट होने के बाद आवाज देता है कि नहीं। तो फिलहाल अभी वन वे लग चुका है और फिर से फिटिंग हो रहा है। तो चलो फटाफट फिटिंग कर लेते हैं।
hours later. तो फाइनली दोस्तों अभी गैरेज तरफ से रिटर्न घर आ चुके हैं और फाइनली गाड़ी तो फिर से वही बज रहा है, बन नहीं रहा है। क्या करेंगे, एक 3,500 वाला चक्री खरीदे वायरिंग, तब भी नहीं बना, लगाया उसको फिर से तब भी नहीं लगा। तो फिलहाल अभी गाड़ी वाला गैरेज वाला मालिक बोला है कि 2-3 दिन गाड़ी का टाइम दो, फिर से रिपेयर करेंगे, जांच पड़ताल करेंगे क्या चीज़ बज रहा है, ये सारा चीज़। तो फिलहाल अभी जमशेदपुर के लिए ले गया है मशीन 2 को, तो अब क्या होता है देखते हैं, कल परसों फ़ोन करेंगे बोला है। तो उस दिन फ़ोन करेगा जिस दिन, तो उस दिन जाएंगे और आगे का प्रोसेस दिखाएंगे बना है कि नहीं, क्योंकि एडवांस तो मांगा है भाई लोग 5,000 समझ रहा है, और बोल रहा है कि 8,000 लगेगा। तो अब कल परसों मिलते हैं। 2 days later. फाइनली गाइस जिया को लेकर आ चुके हैं सर्विस सेंटर तरफ से रिटर्न घर में, और इसका भी साउंड चेक कराएंगे कि क्या बजता है या फिर नहीं, या फिर सर्विस सही से हुआ है कि नहीं, ये सारा चीज़। क्योंकि जब बजट लगा के खर्चा किए हैं पैसा, तो इसका भी आउटपुट तो दिखना चाहिए ना भाई लोग। तो चलो इसका साउंड टेस्ट कराते हैं हम लोगों को। कट कट का जो आवाज़ दे रहा था फाइनली हो चुका है, और कितना प्राइस लगा सारा चीज़ बताएंगे। तो चलो स्टार्ट कर लेते हैं। देख सकते हैं अभी तो आवाज़ कोई नहीं, नॉइस वगैरह नहीं आ रहा है, बहुत क्लियर बज रहा है, गुड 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 गुड। तो होप आप लोगों को आज का वीडियो कैसा लगा जरूर कर कमेंट करके बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग वीडियो में, और इसका जहाँ कहाँ पर सर्विसिंग कराया था ये सारा चीज़ भी, उसका इंटरव्यू ब्लॉग आएगा बहुत जल्द, कल परसों। सो ब्लॉग में कंटिन्यू बने रहिए, लाइक सब्सक्राइब कर दे ताकि नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा आप लोगों के पास। चलो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, बाय बाय, टेक केयर, लव यू।